स्वागत है जी आप सभी का हमारी एक और नई वीडियो में। तो कैसे हो आप लोग? आई होप से भी अच्छे होंगे। आज फिर आगे भाई अपने बाइक की टेस्टिंग लेने, देखते हैं आज कैसे नहीं होगा। चलो चलते हैं, मिलते हैं वीडियो में। पहले ना ज़्यादा पिकअप मर गया, पहले हम पिकअप अब जो नवीन ले होगा भाई टेस्टिंग इसकी। तो खाकर आ गए तुम देख के। ये छोरे कौन चढ़ा है? मुंदा मारेगा छोरे। ऊपर कौन चढ़ता है? वो टेर तो छड़ा उड़ा है, पक्की हो रही है माटी। आराम तो उठाइए, कद पटक दे। टमाटर खत्म।
थोड़ा चल लेंगे चल वन गाड़ी चलना देखेंगे। चलो हम सही चल पड़े तेज रेस देखेंगे। बराबर में आ जाए उड़ा बस क्या शिकारी। ये आपने देख ली भाई, जो पिछली बार हमने ट्राई ली थी इसकी, जो वेल्डिंग टूटी थी वह हम आपको दिखा दो। वह वेल्डिंग करवा दी इसकी, या देखो या करवा दी वेल्डिंग, सही डालता है। चलो भाई चलते हैं घर पे, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।